Hello children, today I am going to explain you on a topic, change of state of matter. Now there are mainly three states of matter that we usually discuss, that is solid, liquid and gas, and how do they differ from each other. Like solids, they have definite shape, liquids do not have definite shape, gas also do not have, but liquid has definite volume and gas does not have. So that is because of the arrangement of the particles. In solid, the particles are tightly packed. There is strong force of attraction between them. That is why the particles, they stick to each other, ek dusre se jude rehte hain. Liquid mein, they can move. That is why liquid can flow. Now solid jo hai, if we place it like duster ko ek place pe rakhenge, it will not flow because particles ek dusre ke saath tightly packed hai. लिक्विड फ्लो कर सकता है क्योंकि टाइटली पैक्ड नहीं है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इज वीक. और गैस को तो अगर तुम रिलीज करोगे तो पूरा जो भी स्पेस ऑक्यूपाइड है, अवेलेबल है, तो वो पूरी ऑक्यूपाई कर लेंगे. इट मींस कि इसमें जो है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो लीस्ट है. नाउ पॉइंट इज हाउ कैन वी चेंज द स्टेट ऑफ मैटर. अब इसमें ये कि कोई भी एक सब्सटेंस अगर हम लेते हैं तो हाउ वी कैन चेंज द स्टेट ऑफ दैट सब्सटेंस. लाइक इफ वी हैव टेकन आइस, तो आइस को हम वाटर में, वाटर को हम स्टीम में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं. तो ये दो टू कंडीशंस आर देयर. वन इज बाय हीटिंग और कूलिंग एंड सेकेंड इज बाय चेंजिंग द प्रेशर. नाउ व्हेन वी से बाय हीटिंग और कूलिंग, दैट इज इट मीन्स दैट वी आर चेंजिंग द टेम्परेचर. दैट इज चेंजिंग द टेम्परेचर. नाउ इफ वी हीट देन टेम्परेचर इंक्रीज, if we cool then the temperature of the substance decreases. Now how does the change of temperature bring about change in state of matter? Especially on heating, the solid change to liquid and liquid change to gas on heating. Now example, if we take like ice on heating change to water, water on further heating change to steam there. Now what are these processes called? That is latent melting, when change of solid to liquid, that process is called melting. It is also called fusion. Then change of liquid to gas is called a vaporization. Now two points are there. When melting take place, it is at a specific temperature. यहाँ पे हम वही discuss करेंगे जिन substances का definite melting या boiling point होता है. तो melting point पे temperature remains constant, means temperature जो है change नहीं होगा. Similarly, at boiling point, temperature remains constant, it does not change. Now, we'll understand it diagrammatically. Suppose we have taken an ice in which particles are tightly packed and its temperature is minus 10 degrees Celsius. Now, ice ka ho sakta hai temperature minus, jaise winter hai, to winter mein, agar hilly areas mein jaye, snowfall hoti hai, to wahan pe temperature is there below 0 degrees Celsius, so minus 10. Even in the refrigerators, deep freezers, the temperature goes much below. So if it is at minus 10 degrees Celsius, and now how we will come to know that it is minus 10 degrees Celsius? We will put a thermometer in this ice. So it shows a reading of minus 10 degrees. Now when we will supply the heat to it, so we'll see that there is change in temperature. Thermometer mein change aa gaya hai. Suppose its reading is minus 1 degree. बट वी विल सी कि हमने हीट सप्लाई की है तो वो मॉलिक्यूल्स में कोई चेंज नहीं है, बट हमें दिख रहा है कि वो थर्मामीटर में चेंज आ रहा है, मीन्स हम हीट सप्लाई कर रहे हैं उसको. फर्दर जब हम हीट सप्लाई करेंगे तो हम देखेंगे कि जो पार्टिकल्स हैं, कुछ पार्टिकल्स जो हैं वो दूर हो गए हैं और थर्मामीटर में जो वैल्यू है वो जीरो डिग्री है. तो इट मीन्स कि सॉलिड के जो पार्टिकल्स हैं वो अलग होना शुरू हो गए, एक दूसरे से अलग. अब कुछ देर के बाद फिर हम देखेंगे तो टेम्परेचर जो है थर्मामीटर में, इट इज स्टिल जीरो डिग्री और एक दो पार्टिकल्स अभी भी अटैच हैं. तो जब पार्टिकल्स एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, जुड़े हुए थे, वो थोड़ा सा दूसरी स्टेट में जा रहे हैं, दैट स्टेट इज कॉल्ड मेल्टिंग. और हम हीट सप्लाई कर रहे हैं बट थर्मामीटर में वो चेंज नहीं आ रही, वो जीरो था पहले भी, जीरो यहाँ पे है. तो जो हीट सप्लाइड है वो कहाँ पे यूज हो रही है? हीट सप्लाइड इज यूज्ड टू मूव अवे द पार्टिकल्स फ्रॉम ईच अदर.
दैट इज दे ओवरकम द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन. तो द हीट सप्लाइड इस स्टेज में, सो व्हाट इज दिस हीट कॉल्ड, इट इज कॉल्ड लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन. अब इसको हम हिडन हीट भी कहते हैं क्योंकि थर्मामीटर में वो हमें नजर नहीं आ रही, हम तो दे रहे हैं बट वो नजर नहीं आ रही है. सो दैट इज यूज्ड इन ओवरकमिंग द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द पार्टिकल्स. देन व्हेन ऑल द पार्टिकल्स दे मूव अवे फ्रॉम ईच अदर, तो टेम्परेचर फिर से बढ़ना शुरू हो जाएगा, दैट इज लाइक 4 डिग्री. तो अब यहाँ पे जो स्टेट है, फिजिकल स्टेट जो सब्सटेंस की है, दैट इज लिक्विड. यहाँ पे क्या स्टेट थी जब मेल्टिंग थी, तो ड्यूरिंग मेल्टिंग यहाँ पे हमारे पास सॉलिड के पार्टिकल्स भी थे कुछ, और साथ में लिक्विड में भी कुछ पार्टिकल्स एग्जिस्ट कर रहे थे मेल्टिंग में. लेकिन जब मेल्टिंग कंप्लीट हो गई तो सिर्फ हमारे पास कौन सी फिजिकल स्टेट हुई, लिक्विड. अब फिर से टेम्परेचर चेंज होगा. तो अब यहाँ पे जब ये 100 डिग्री पे पहुंच गया, तो ये यू कैन सी कि कुछ पार्टिकल्स अब थोड़ा सा उससे बाहर कंटेनर में जो अवेलेबल स्पेस है उसमें ऑक्यूपाई होने की कोशिश करें. नाउ फर्दर वी हीट इट, तो सारे के सारे पार्टिकल्स जो है ये ऊपर चले गए हैं, मतलब गैसियस में कन्वर्ट हो रहे हैं. टेम्परेचर 100 डिग्री है, कुछ पार्टिकल्स स्टिल इन लिक्विड स्टेट. जब ये सारे के सारे गैस में कन्वर्ट हो जाएंगे तो अगेन द टेम्परेचर चेंजेस. सो जब इस प्रोसेस को, जब टेम्परेचर 100 पे चेंज नहीं हुआ है, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड वेपराइजेशन. और यहाँ पे टेम्परेचर चेंज नहीं हुआ है तो यहाँ पे भी क्या है, एनर्जी इज यूज्ड टू ओवरकम द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द पार्टिकल्स, एक दूसरे को दूर करने में वो जा रही है. सो हेयर जो हीट सप्लाइड है, दैट इज कॉल्ड लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, राइट. सो नाउ इफ वी रिप्रेजेंट इट ग्राफिकली, देन आइस वॉज एट -10 डिग्री सेल्सियस. सपोज वी टेक इट -10, वी सप्लाई द हीट टू इट, मीन्स टेम्परेचर इंक्रीज होगा. तो एक स्टेज आएगी ना, जब ये टेम्परेचर 0 डिग्री पे पहुंच जाएगा, व्हेन इट रीचेस 0 डिग्री, देन टेम्परेचर डज नॉट चेंज, इट रिमेन्स सेम. कब तक सेम रहेगा, जब तक कि वो कंप्लीटली लिक्विड में चेंज नहीं हो जाता. अब जब यहां पे इस स्टेज पे लिक्विड में आ गया तो फिर से टेम्परेचर चेंज होना शुरू हो जाएगा. इट विल कीप ऑन इंक्रीजिंग टिल जब ये बॉइलिंग इसमें स्टार्ट हो जाए, दैट इज आइस का अगर हम कर रहे हैं तो इट विल बी प्योर वाटर के लिए 100 डिग्री. तो 100 डिग्री पे अगेन दैट टेम्परेचर विल नॉट चेंज. तो अगर हम फिजिकल स्टेट की बात करें तो इस स्टेट से यहां तक, यहां से -10 से 0 के बीच में जो सब्सटेंस होगा दैट विल बी इन अ सॉलिड स्टेट, और यहां से लेके यहां तक इट विल बी सॉलिड प्लस लिक्विड. और यहां पे कंप्लीटली लिक्विड, तो लिक्विड स्टेट सिर्फ हमें यहां मिलेगी, और इतनी एनर्जी मिल गई उसको तो लास्ट में फाइनली जो है इट विल, दिस विल बी है लिक्विड प्लस गैस. अब फर्दर जब ये सारे का सारा जो है गैस लिक्विड कन्वर्ट हो गया, देन अगेन द टेम्परेचर विल इंक्रीज देयर. सो अगर अब यहां पे फर्दर स्टेट करें, देन दिस स्टेट इज कॉल्ड अ गैशियस स्टेट. सो दिस इज हाउ वी कैन एक्सप्लेन द चेंज ऑफ स्टेट. सो यहां से यहां टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, यहां से इस प्रोसेस में, इस स्टेप में देयर इट इन्वॉल्व अ चेंज ऑफ स्टेट फ्रॉम सॉलिड टू लिक्विड, एंड दिस स्टेप इज कॉल्ड मेल्टिंग. अब यहां से यहां तो हमें टेम्परेचर विजिबल हो रहा है क्योंकि हम हीट सप्लाई कर रहे हैं, तो टेम्परेचर जो है चेंज हो रहा है. बट
जब मेल्टिंग है तो टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा है, तो उस वक्त जो हीट कहाँ पे जा रही है वो इन पार्टिकल्स को अलग करने में जा रही है. सो यहाँ पे जो हीट सप्लाइड है दैट विल बी कॉल्ड द लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन देयर. सिमिलरली लिक्विड कंप्लीट हो गया तो लिक्विड की मूवमेंट होगी तो टेम्परेचर भी इंक्रीज होता जाएगा उसका. सो फर्दर यहाँ पे अगेन लिक्विड और गैस दोनों एग्जिस्ट करेंगे. सो आई होप दिस टॉपिक इज नाउ क्लियर टू यू. थैंक यू.